जय हिंद साथियों। तो आज हमारा लाइव जो वीडियो है जो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसका मतलब आज हमारा ये वीडियो सब चीज़ से हटकर है। हमारी देश में क्या चल रहा है इन सब से रिलेटेड वीडियो है। आप लोगों को पता होगा कि कोलकाता में यानी कलकत्ता में एक महिला डॉक्टर जिसके साथ रेप हुआ, इतना गलत रेप हुआ है जिससे पूरी दुनिया को हिला के रख दिया है। हर बंदा देखने वाला कांप उठ रहा है। हर देश में, आप लोग भारत में हैं, हमारा देश आजाद नहीं हुआ है। ये 1947 में हमारा देश आजाद हुआ था, लेकिन अभी तक हमारा देश आजाद नहीं हुआ है। इसके लिए हमें खुद अपनी लड़ाई लड़नी होगी और इस देश को आजाद करना होगा। ये देश अंग्रेजों से तो आजाद हो चुका है, अंग्रेजों से आजाद हो चुका है, लेकिन इस देश में अभी भी कुछ पापी राक्षस हैं जिन्हें अब खत्म करने की बारी हम लोगों की है। हम लोगों को आवाज उठानी चाहिए। हम लोगों को क्या होता है, हर बार हम लोगों की आवाज दबा दी जाती है, लेकिन एक डॉक्टर, महिला डॉक्टर के साथ ऐसी रेप हुआ है कि उसकी आवाज दबनी नहीं चाहिए। मैं सभी देशवासियों को कहता हूं, आवाज उठाओ, हर तरफ से यही उठनी चाहिए, आवाज आवाज आवाज। ये आवाज बंद नहीं होनी चाहिए जब तक न्याय न मिले। और न्याय में हमें क्या मिलता है? पहले क्या होता था कि सीता माता के हरण में, नारी के हरण में, नारी सम्मान में रामायण हुई थी, नारी सम्मान में महाभारत हुई थी। आज क्या होता है? नारी सम्मान में मोमबत्ती जलाई जाती है। नारी सम्मान में क्या होता है? रावण ने नारी का हरण किया था, उसे मौत की सजा राम ने मारा था, लंका उसकी जला दी थी। द्रौपदी के लिए महाभारत की गई थी, पूरी की पूरी पांडवों ने की लड़ी थी। और आज क्या होता है कि एक नारी का अपमान करने वाले, नारी के साथ न गलत करने वाले को एक साधारण सी फांसी दी जाती है, और वो भी सम्मान के साथ फांसी दी जाती है। और फांसी कैसे दी जाती? एक को दी जाती। ये जो हादसा हुआ कोलकाता में, इसमें एक बंदा नहीं है, इसमें पूरी की पूरी गैंग है, और सामने सिर्फ एक बंदा आ रहा है। और वो बंदा जो आ रहा है, वो उसे मैं बता दूं, अपनी सोच से बता दूं हिसाब से, कि वो बंदे को पैसे दे के बुलाया गया है, उसके परिवार वालों को पैसे दे तब उसे मौत की सजा सुनाई गई है। और वो बंदा जो सामने आ रहा है, उसके शरीर में कोई भी खरोच नहीं है। उस नारी को जिस तरह से मारा गया है, मैं अब नहीं बता सकता हूं, पर आप लोग जरूर से जरूर देखिएगा न्यूज में। इस तरह उसका रेप किया गया है, महिला डॉक्टर का, जो डॉक्टर बनी थी कि लोगों की जान बचाऊंगा, और उसकी जान किसी से नहीं बचाई। जिसने रेप किया था, अगर कल को उसका बेटा, उसका परिवार का कोई सदस्य जाता और उसके यहाँ इलाज करता, तो वो नारी उस सदस्य की इलाज करने के लिए जी जान लगा देती। और आज उसी के साथ ऐसा हुआ है। हमारा देश तो आजाद हुआ था 1947 में, लेकिन हमारा देश अभी आजाद नहीं हुआ। महिलाओं को कब आजादी मिलेगी? ये आवाज दबनी नहीं चाहिए। ये केस बहुत उठते हैं, महिलाओं के साथ ऐसा होता है, लड़कियों के साथ ऐसा होता है। और हर बार यही होता है कि आवाज दबा दी जाती है और छोटे मोटे न्याय दे दिए जाते हैं, फांसी की सजा। लेकिन इस बार आवाज बंद नहीं होनी चाहिए। हमारा एक ही मकसद होना चाहिए, आवाज आवाज आवाज। क्योंकि संविधान में हम अपनी जरूरत को मांगेंगे। भगत सिंह ने किस लिए जान दी थी? महात्मा गांधी ने किस लिए जान दी थी? वीरों ने किस लिए जान दी थी? क्या यही करने के लिए कि महिलाओं का अपमान करो? उन लोगों ने तो जो किया। अब हमारी बारी है। हम लोगों को अपने देश के प्रति क्या करना है? हम लोगों को महिलाओं का सम्मान वापस लाना है। जैसे पहले एक नारी सम्मान में महाभारत हुई थी, नारी सम्मान में लंका जली थी, उसी तरह हमें फिर से अपना न्याय लाना है। नारी सम्मान में ऐसा तड़पा तड़पा के जो नारी का अपमान करे, ऐसा तड़पा तड़पा के मारा जाए कि आगे कोई भी बंदा ऐसा काम करना से 100 बार सोचे। और इस बार आवाज नहीं दबनी चाहिए, हमें आवाज उठानी चाहिए। आवाज आवाज आवाज। न्याय मिलना चाहिए। न्याय में हमें फांसी की सजा नहीं कि उस बंदे को फांसी, और हमें उस गैंग में जितने भी आदमी थे उन सबको ढूंढ के निकालना चाहिए। और
पर आप खुद सोचिए कि जिस व्यक्ति ने, जो सामने आ रहा है अभी तक न्यूज़ों में, जो कह रहा है कि हाँ हमने रेप किया है, उस व्यक्ति के शरीर में आप एक भी खरोच नहीं पाएंगे। क्या वो यंग महिला डॉक्टर, उसने अपनी जान बचाने की कोशिश नहीं की होगी? इस बुरी हालत से उसे मारा गया है, उसका चेहरा इस तरह दीवार में लड़ाया गया है, मैं नहीं बता सकता, इतने दर्दनाक उसे मौत दी गई है और उसके साथ रेप किया गया है। ऐसे बहुत सारे रेप आते हैं। अभी एक इधर से आया था, हमारे इस आस पड़ोस के जिले से आया था कि उस लड़की को मकान मालिक द्वारा उसका रेप किया जाता, बुरी तरह से मारा जाता है। उसमें भी हमारे उसने न्याय दे दिया, उस फैमिली की थी, उसमें भी यही न्याय दे दिया, उसे फांसी की सजा सुना दी। हर बार क्या होता है, वो क्या सोचता है जब फांसी हो जाएगी, वो भी सम्मान के साथ उसे फांसी देते हैं। ये प्रथा हमें, तो संविधान को हमें बदलना होगा। संविधान में ये नहीं होना चाहिए, नारी सम्मान, नारी सम्मान। हर तरफ से हमें आवाज उठानी चाहिए, आवाज आवाज आवाज। हमें अपना संविधान और अपने देश की रक्षा खुद करनी पड़ेगी। अब हमें अपनी आवाज खुद उठानी पड़ेगी, क्योंकि सरकार अब क्या उस समय जिस हॉस्पिटल में ये हुआ वहां पे पुलिस नहीं मौजूद थी? क्या हॉस्पिटल में पुलिस का होना जरूरी नहीं है? है जरूरी। हर हॉस्पिटल में पुलिस का होना जरूरी है, हर हॉस्पिटल में पुलिस का होना जरूरी है। लेकिन सरकार वहां पे क्या कहते, पुलिस नहीं मौजूद थी, वहां पे थी पुलिस ने देखा भी है, और पुलिस उसके खिलाफ इसलिए आवाज नहीं उठा रही कि उल्टा केस उस पर आ सकता है, इसलिए नहीं आवाज उठा रही है। और हमें अपनी इस मांग करनी होगी। संविधान में लिखा है कि हमें अपना अधिकार पाना है। आप अपने अधिकार के लड़ सकते हैं, तो ये आपका अधिकार है, हम देशवासियों का अधिकार है। ये चारों ओर ये खबर फैला दो कि अब आवाज आवाज आवाज, रुकनी नहीं चाहिए आवाज। भगत सिंह ने फांसी चढ़ी थी, चंद्रशेखर आजाद ने खुद की गोली से खुद मारा था। किस लिए मारा था? ताकि हमारा देश आजाद हो जाए, लोग आजादी से रहें, आजादी से घूमें। लेकिन इस देश में अभी तक आजादी, महिलाओं की आजादी नहीं मिली है। और मैं यही कहना चाहता हूं कि मोमबत्ती जलाने से काम नहीं चलेगा, मोमबत्ती जलाने से काम नहीं चलेगा। इसके लिए आपको आवाज उठानी पड़ेगी, भ्रष्टाचार करना पड़ेगा, तब आप ये सरकार सुनेगी। ऐसे नहीं सुनेगी, ऐसे आपको छोटा मोटा न्याय दे देगी, फांसी की सजा। हमें फांसी की सजा नहीं चाहिए, उसको इस तरह मौत दी जाए ना कि वो अगला जो इंसान है वो ऐसा करने से 10 बार कांपे। हमें अपनी आजादी चाहिए, और इस बार हमें खुद की आजादी पाके ही रहना है। महिला की आजादी इस बार पाके रहना है, कुछ भी हो जाए। आवाज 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 रुकनी नहीं चाहिए। और ये मोमबत्ती जलाना बंद कर दो। हमें इससे भी बड़ा क्रांति करनी पड़ेगी, तब मिलेगी हमें जान देनी पड़ेगी, तब हमें ये महिलाओं की आजादी मिलेगी। और ये पूरे देश के लिए मैं कह रहा हूं कि हर तरफ से आवाज उठाओ। आज उस बहन के साथ हुआ, कल किसी और के साथ होगा, कल आप हो सकता है आपकी बहन के साथ हो। इसलिए आप शांत ना बैठें, आप देखें ना, नजरअंदाज ना करें। इसके लिए आप भी इसमें सहमत हो और आवाज उठाएं। जिस प्रकार हमारे देश के वीर भगत सिंह को जब फांसी दी गई थी, तो फांसी एक दिन पहले दे दी गई, क्योंकि अंग्रेजों को मालूम हो गया था कि हर तरफ से क्रांति उठने वाली है। अंग्रेजों से फांसी देते वक्त जनता उस पर टूट पड़ती, अंग्रेजों पर, उसने फांसी न देने देती। इसीलिए अंग्रेज डर गए थे, क्योंकि जनता में एकता हो गई थी। हमें फिर से वही एकता लानी है और हमें फिर से आवाज उठानी है। आवाज आवाज आवाज, हमें इस बार बंद नहीं करना है, न्याय लेना है। हम लोगों, जितनी भी महिलाएं हैं, लड़कियों से मेरा निवेदन है कि आवाज रुकनी नहीं चाहिए। केंद्र को हिला दो, ये आवाज केंद्र तक जानी चाहिए। और न्याय ऐसे नहीं, न्याय आजादी हमें मिलनी चाहिए, हर लड़की को लिखित रूप में आजादी चाहिए। ये आवाज रुकनी नहीं चाहिए, क्योंकि इतनी दर्दनाक मौत हुई। अरे जो डॉक्टर बनी थी कि लोगों की जान बचाऊंगी, उसकी जान के साथ खेला गया है। जो हजारों लोगों की जान बचाने के लिए बचपन से पढ़ती आ रही, मेहनत करती आ रही, उसी की जान से खेला गया है, उसी की इज्जत से खेला गया है। हमें तो इस बार रुकना नहीं चाहिए, आवाज उठानी चाहिए। कुछ भी हो जाए, जान चली जाए जाने दो, क्योंकि भगत सिंह और जैसे कई वीरों ने अपने प्राणों की आहुति देकर इस देश को आजाद कराया था, तो उसी प्रकार हमें भी अपनी जान देकर, जिस प्रकार से हमें आज महिलाओं की आजादी मिले, हमें जरूर लेना है। क्योंकि ये देश
आगे चल के पता नहीं क्या करे। इसलिए हमें इससे पहले आगे चल के और हमारा ये देश उसमें न फंसे, इसलिए हमें अभी से आवाज उठानी पड़ेगी इसी वक्त। और ये आवाज रुकनी नहीं चाहिए, ये आवाज रुकनी नहीं चाहिए, कुछ भी हो जाए ये आवाज बिल्कुल नहीं रुकनी चाहिए। और महिलाओं की आजादी पाना तो है तो पाना है, हर तरफ से यही आना चाहिए कि आवाज आवाज आवाज। और ये अधिकार है कि हमें अपना अधिकार लेना होगा। और वो कहते हैं कि हमें अपना अधिकार लेना होगा, अगर मांगने न से न मिले तो उसे छीनना होगा, क्योंकि सरकार तो मांगने से देगी नहीं आपको ये अधिकार, आप उसे छीनिए। और हम सब आपके साथ हैं। हर देशवासी इस क्रांति को उठाए और इस पर आवाज उठाए, हर देशवासी। क्योंकि ये आज जो हम लोगों के सामने बहुत बार होता है, लेकिन दबा लिया जाता है, हर बार दबा लेते हैं, लेकिन इस बार दबनी नहीं चाहिए बात। हमें न्याय चाहिए, जान जाए जाने दो, जान की कोई परवाह न करो। क्योंकि भगत सिंह और सुखदेव, आप इतिहास को याद कीजिए, 1947 में भारत आजाद हुआ था, लेकिन क्या चल रहा है 2024, अभी तक नारी आजाद नहीं हुई, महिला आजाद नहीं हुई है। क्यों नहीं आजाद हुई? अंग्रेजों ने तो देश छोड़ दिया है। अरे जिन लोगों के लिए अंग्रेज महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, लाला लाजपत राय, इन लोगों ने जान दी थी जिसलिए ताकि हम आजादी से रह सकें। और हम भी किसी को ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, जो अत्याचार अंग्रेजों ने आप पर किया था वही अत्याचार हम लोग शुरू कर रहे हैं। नहीं, ये नहीं होना चाहिए। हमें आवाज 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 उठानी चाहिए। हमें महिला अधिकार चाहिए, महिला अधिकार चाहिए, महिलाओं को आजादी मिलनी चाहिए, महिलाओं को आजादी मिलनी चाहिए। कुछ भी हो जाए महिलाओं को आजादी मिलनी चाहिए। जय हिंद। मेरा सभी से निवेदन है कि कोई भी इस आवाज को दबनी नहीं चाहिए, ये आवाज ऊपर तक जानी चाहिए और इसमें पूरा देश, पूरा हिंदुस्तान सहयोग करे कि ये आवाज रुकनी नहीं चाहिए, न्याय मिलना चाहिए। आवाज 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 किसी तरफ से रुकनी नहीं चाहिए। धन्यवाद।